होल्ड आप लोग खाली तम यू कीजिए, यू वी वी कीजिए। हम लोग लेफ्ट हैंड से rest will soon unfold, right? Correct. So now we would like to call upon stage who? The two women who made this event possible. The first one I would like to call on stage is the founder of Matu Mom, Jyoti Agarwal. The Nasik ladies, give me a heart. So that's where I thought to connect the generations on board. So that's where the name came, Matu Mom. So we are talking about all the mothers, the mom who's cooking at home, to a mom who's a chef, to a mom who's at home doing things for kids and taking their studies, to the mom who's taking. Lives and works in and around Bodigaon, which is Mumbai's most dynamic hyperlocal market. And we decided to put together Pinnacle Fame Awards to honor all those awesome entrepreneurs, small, big, medium, whatever size it is, to glorify the work that they are doing across any kind of industry. The next jury is Dr. And she's also made short films. She has 9 solo exhibitions and multiple group exhibitions to her. So a big round of applause for her. Next on our jury is Miss Kanika Pal. Do we have Miss Kanika Pal here? Okay, she is an award-winning corporate social responsibility and sustainability expert. She is a TEDx speaker, a crusader for clean environment through her foundation. And Sharada, who has not seen that? Tell me. I have. All have. So round of applause for her. Dance performances, so maza aata hai aisi gathering mein, and they have put me here. I'm nobody as such, but I'm glad to be a part of this. Thank you so much. It's a wonderful evening. Thank you. Thank you.
think my team also deserves this. My senior citizens, I was awarded Rex Karmaveer Chakra Puraskar for only choreographer to take seniors to all TV channels. And now I think next year I'm going to get for to take all seniors to all such lovely platforms. From Mumbai. 2 weeks back, this Khataras, Operation Khatara got spread into Bangalore. So Bangalore is doing Operation Khatara. The search started in Thakur village. We are proud of it. We have done a pre-plantation drive, which is unique, where family adopts a plant for next 6 years. Many of the time, I don't want to name the people, but they, what they do is they plant this year, take a clip selfie, and next year again plant there, put another selfie. We challenge them, you take a selfie of the plant you planted last year, and we are going to do it for next 6 years. I will challenge. We are going to take a selfie of a plant you planted 6 years back. This is 68 plants are planted in Thakur village on July 15. Now they have already grown above my height and they are blossoming now. The latest, I don't want to list all the 14, but latest we have what we started 2 weeks back. I'm Radha Shah, Mrs. India Worldwide UAE 2017-18, and I have come all the way from Dubai to attend these awards. I'm the jury for these awards, and I am super impressed with this initiative. Firstly, because this is done by a group of people who are not only self-motivated but are doing something for the society, and it's to award the entrepreneurs, male and female, and there is so much talent in the room right now, and everyone is so young and budding. So I think it's a very good, great idea, I should say, to bring all of us together and then motivate people, basically. Radhaji, how important is to, you know, recognize people from different fields so that they can get confidence level? I think it's very important. Although everyone is doing it not for appreciation, I think everyone has a passion for what they are doing. But I think in a small way, if they are appreciated, I think that goes a long way
for motivation and others see it, they are motivated. So I think it's a very good initiative for motivation. What about the future planning you have in your career? Are you looking for Bollywood projects or something like that? No, I live in Dubai, so I do a few on and off things in Mumbai, but I am not planning to relocate here altogether. But yes, there are some ads, some short films that I'm planning to do in Dubai. Maybe Mumbai later on, not now. चैलेंजिंग तो बहुत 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 ज़्यादा था, मतलब ऐसी कोई भी मुश्किल नहीं होगी जो नहीं आई हमारे रास्ते में, बट हम सबको हटाते गए एंड फाइनली वी आर सो सो हैप्पी. व्हाट से अनुश्री? यस, चैलेंजेस हमेशा हर दिन आते रहते हैं और इसी बात पे हमने ये सेलिब्रेशन रखा है पीफा का, जो हर तरह के बिजनेस, हर तरह के एंटरप्राइज को प्रेरणा देती है जिनके इंडिविजुअल लेवल पे इतने चैलेंजेस आते हैं. तो हमारे चैलेंजेस उस मुकाम पे बहुत छोटे लगते हैं, इसीलिए इन एंटरप्रेनर्स के लिए हमने ये अवार्ड्स ऑर्गेनाइज किया है. जी, व्हाट इज बिसाइड्स एंटरप्रेनर्स और भी फील्ड होते हैं जिसमें यू नो पीपल गेट रिकॉग्निशन, कितना जरूरी होता है रिकॉग्नाइज करना थ्रू द अवार्ड्स मीडियम? देखिए, मुझे लगता है एक छोटा बच्चा उसको मोटिवेट नहीं करेंगे, उसको रिकग्नाइज नहीं करेंगे तो हम तो बड़े हैं. अगर आप एक उनको थोड़ा सा भी मोटिवेशन देंगे तो वो पता नहीं क्या कर देंगे. तो वही एक जज्बा था इस अवार्ड को करने के लिए. हमारी कम्युनिटी, अनुश्री की कम्युनिटी, हम सिर्फ यही कोशिश करते हैं कि वो जो थोड़ा सा जो पुश बाकी है वो हाथ हम आगे बढ़ाएँ, ताकि लोगों के जो सपने हैं, जो रह गए हैं, जो छूट गए हैं, उसको पूरा करने में, उनके पंखों को खोल के उनको उड़ने के लिए जो सपोर्ट की ज़रूरत है वो हम करना चाहते हैं. और इसीलिए हमने आज इस अवार्ड को ऑर्गेनाइज़ किया है. ये पहली बार है कि हमने विमेन के अलावा मेन को भी रिकग्नाइज करने की सोची, क्योंकि जितने भी अवार्ड्स हो रहे हैं विमेन के लिए हो रहे हैं. एंड देन आई ऑलवेज फील दैट बिकॉज दे आर बिहाइंड अस, वी आर व्हाट वी आर, एंड दैट इज़ व्हाई वी हैव कम अप विद द पीफा अवार्ड्स. एंड द नेक्स्ट डेट वी आर अनाउंसिंग दैट 7th ऑफ डिसम्बर विल बी पीफा 2019 पीफा विल बी इन डिसम्बर अगेन. और बात ये भी होती है कि सक्सेस जब आप एक्चुअली सेलिब्रेट करने जाते हो, वो आप मेन हो या विमेन हो, इसमें फ़र्क नहीं पड़ता. सक्सेस हार्डवर्क से आता है और दोनों एक मुकाम पे बराबरी का हार्डवर्क करते हैं, तो वही हमारी बिलीफ है. और जब आपने पूछा कि कितना इम्पॉर्टेंट होता है इसको रिकग्नाइज़ करना, हमने ऑनेस्टली इसको रिकग्नाइज़ किया है. ये अवार्ड्स ऐसी नहीं है जहाँ पे किसी ने किसी तरह का रकम भर के अवार्ड मिला है. इट्स अ कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट ज्यूरी, कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट डिसीजन बेस्ड ऑन द फॉर्म्स. ड्रीम्स एंड यू नो वर्क ऑन इट एंड वी सपोर्ट देम इन वॉट एवर वे वी कैन. सो वी ऑलवेज से वी आर देयर टू मोटिवेट पीपल, टू गिव देम दैट स्ट्रेंथ सो दैट दे कैन लीव देयर फियर एंड फ्लाई हाई. सो दैट्स ऑलवेज द ऑब्जेक्टिव एंड आगे भी यही ऑब्जेक्टिव है. वी आर लॉन्चिंग अ वेबसाइट सून एंड सून द ऐप इज गोइंग टू कम. सो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन पाइपलाइन, वी विल बी अनाउंसिंग एज एंड व्हेन इट गोज. गोरेगांव हाईवे पल्स, व्हिच इज माय ऑनलाइन कम्युनिटी, इट्स वन ऑफ बॉम्बेज फर्स्ट हाइपर लोकल मार्केटिंग कनेक्ट्स. तो हमारा ये आइडिया है कि जो इन एंड अराउंड गोरेगांव रहते हैं, जो मुंबई का सबसे डायनामिक माइक्रो मार्केट है, उनको कनेक्ट करना, उसमें जो टैलेंट है उसको रिकग्नाइज करना, वेदर वो क्रिएटिव टैलेंट हो, बिजनेस टैलेंट हो, एंटरप्रेन्योरियल टैलेंट हो. सो जस्ट लाइक ज्योति, वी आर ऑल्सो ऑनलाइन. आवर वेबसाइट हैज़ बीन अराउंड फॉर मोर देन 2.5 years एंड वी आर गोइंग टू टेक इट अहेड एज अ क्रिएटिव सोशल एंटरप्राइज. Yeah, first of all, I'm thankful to Mom and Goregaon Highway Pulse that they have organized this Pinnacle Fame Awards. And main Chandan K. Anandu, I'm an actor, and I've been invited as a jury. And after seeing all these young and old talents just getting awards, it's highly motivating. Because हम सबको अपने काम का अगर कुछ फल मिलता है, जो कि एक अवार्ड के थ्रू यहाँ पर सबको मिला है, I could see their excitement and joy. और आगे उनको और अच्छा काम करने के लिए ये सराहना मिलती है. आई एम रियली हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस. व्हाट डू यू से, यू नो, वुमेन हैव अ ग्रेटर चैलेंजेस व्हेन इट कम्स टू करियर और पर्सनल लाइफ एज़ सच, सो ऑल इंपॉर्टेंट इज टू रिकॉग्नाइज देयर फॉर चैलेंजेस. तो अगर आप बनाना चाहें तो उसको नेगेटिव टर्म्स में भी ले सकते हैं, लेकिन वुमेन आर रियली स्ट्रांग एंड आई हैव ऑलवेज फेल्ट दैट वुमेन आर लाइक हमारे लिए तो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ रही हैं.
वो ही सृजन करती हैं। क्रिएटिविटी जितनी औरतों के पास है मुझे नहीं लगता है कि हम मर्दों के पास उतनी है। तो माँ टू मॉम जो भी ये इनिशिएटिव लेकर आए हैं बहुत अच्छा है, एंड आई कुड सी ऑल द यंग टैलेंटेड वेमेन क्रिएटिंग अमेजिंग स्टफ। एंड तो हमारे टैलेंट्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। जैसे शाबिया हमारी एक मित्र हैं, परफ्यूम्स एंड सोप्स क्रिएट करती हैं, एंड शी वॉज अ क्रिएटिव बिफोर, एंड आज वो पूरे वर्ल्ड में उनके जो हैं प्रोडक्ट्स जा रहे हैं। शिवानी इज़ अनदर फ्रेंड ऑफ माइन, ले फार्म नाम से उनके रिजॉर्ट्स हैं। सो ऑल दीज टैलेंट्स आर देयर, दोज हु स्टार्टेड समथिंग फ्रॉम वेरी बेसिक, या एंड टुडे दे आर एट अ सर्टेन लेवल, और वो अपने में एक बहुत ही बड़े अचीवर्स हैं। तो हाँ, आई एम रियली हैप्पी टू सी देम एंड टू जस्ट नो अबाउट देम, एंड या it's a great initiative and I wish them good luck. I took a day off specially for my dear friend Jyoti Agarwal who invited me for this function. aur bahut acha lag raha hai kyunki ek jo koi bhi artist hai usko matlab jo ek shuruaat se jo ek encouragement milti hai, ek award is a recognition of his or her talent, jisse ki use aur ichha hoti ki aur improve kare. और जो भी है माँ टू मॉम जो है सब लेडीज़ हैं जो अपने घर से समय निकाल के कर रही हैं, तो आई रियली एन्जॉयड। अभी अभी मैंने सीनियर सिटीजन्स का डांस देखा विच इज़ बहुत ही मज़ा आया, पैर थिरक रहे थे और बहुत ही मज़ा आ रहा था। सो आई गिव माय बेस्ट विशेस एंड मेरी खूब सारी शुभकामनाएं हैं माँ टू मॉम एंड ऑल द ऑर्गेनाइजर्स को फॉर दिस ब्यूटिफुल इवेंट। एंड मैं सोचती हूँ कि एवरी ईयर दे शुड होल्ड सच इवेंट एंड टू एनकरेज ऑल द न्यू टैलेंट एंड द बडिंग टैलेंट्स। थैंक यू। माँ टू मॉम कॉन्सेप्ट स्टार्टेड बाय ज्योति अग्रवाल टू कनेक्ट मदर्स अक्रॉस द ग्लोब। तो उनके ग्रुप में लोग दूसरे कंट्री से भी हैं, देर ऑल कनेक्टेड, दे हेल्प ईच अदर टू ग्रो। पिनिकल फेम अवार्ड्स वॉज डिसाइडेड टू ऑनर पीपल हु आर डूइंग सम एक्सलेंट वर्क इन डिफरेंट फील्ड्स। ऑल्सो द अवार्ड फैसिलिटेट्स मैन एज वेल, इट रिकग्नाइजेज मैन, सो इट्स नॉट अबाउट वेमेन ऑल द टाइम। So the special, the unique feature of Pinnacle Fame Awards is that men, women both are getting awarded. And do you think that the time has changed now? You know, women are being given more opportunities or more freedom to even pursue. Yeah, definitely, definitely. And men are also very supportive. We cannot say that men are not. Men are supporting. That's why it's two ways. Men, women both have to support each other. Thank you so much. What's your introduction, ma'am? Okay. I'm Vartika Chauhan and I got to know about this from Jyoti ji and Mumal. Oh my god. And since I read about Maa to Mom, I was like, why didn't I know of it sooner? It is so inspiring what she's doing and the execution right from the idea and all of it being done by moms. I can't imagine anything more inspiring than this. This is beautiful. And the performances, first I couldn't stop smiling, my cheeks are hurting watching the ladies dance. I mean, the eldest one was 68 years old, you know, my god. I was just imagining my chachis and my taijis also doing that, and I was like, please, I want them to join the group also. And uske baad the theater artist who's come now, couldn't stop my tears with the storytelling that he was doing, and I'm so glad that you guys are getting all of this back, the old art of storytelling, the art of connecting again in the real way. Even though this is a social platform and everybody is together socially, this is so real, it's beautiful. And yeah, I'm just feeling like a plethora of emotions, and it's like a roller coaster. But the most inspiring thing is like the title itself, Ma to Mom, and all the mothers are giving us this amazing day of positivity. It's gorgeous. So I've done all the Channel V shows you can possibly think about. So you will not know me, but you'll have to ask, you'll have to ask Chotu Bachchas, the tweens and all. They'll know Annie and Bubbly, and now I do YouTube. Okay, so it's all digital, and then you'll find me there. So yeah, acting, and then I did MBA before that. So marketing, acting, both together, handling that. I'm getting inspired by these guys, so maybe even one day I'll get married and still work, continue, have children, yeah, join them maybe, you know. Hello everybody, my name is Shefar Pal, and
मैं एक्चुअली यहाँ पे बेसिकली मेरी एक क्लोज फ्रेंड है गुरविंदर जी, उनके लिए आया हूँ। उन्होंने अपना एनजीओ लॉन्च किया है और वो काफ़ी सारी चीज़ें अपने एनजीओ के लिए कर रही हैं और गर्ल चाइल्ड के लिए कर रही हैं, और मैं भी खुद गर्ल चाइल्ड के लिए काफ़ी कुछ करता हूँ। और मेरी मुलाकात उनसे काफ़ी पहले हुई थी एक शो के दौरान, और उसके बाद उनकी मैं ग्रोथ स्टोरी देख रहा हूँ कि वो काफ़ी कुछ यूके में कर रही हैं और अपने हेयर डोनेट किए मुझे पता उन्होंने कैंसर पेशेंट्स के लिए। तो जब भी ऐसे मुझे भी मौके मिलते हैं तो मैं कुछ ना कुछ करते रहता हूँ। और जो पिनाकल अवार्ड्स हैं ये एक ज़रिया है टू रीच आउट टू दिस सोसाइटी और जहाँ पे कुछ कुछ अच्छा काम करेंगे, और यही है हमारी गुरविंदर जी। थैंक यू सो मच, और आप सभी को ऑल द बेस्ट फॉर वॉट एवर एवरी वन इज़ डूइंग फ्रॉम मा टू मॉम। I congratulate everyone. आज हम लोग यहाँ पर एक लॉन्च कर रहे हैं मेंटल हेल्थ अवेयरनेस नाम की चीज़ जो है वो करना, अभी यहाँ पर इंडिया के अंदर स्पेशली स्टिल एक टैबू मानी जाती है। लोग इस चीज़ को बहुत नेगेटिव वे में लेते हैं, जबकि मेंटल अवेयरनेस के लिए करने के लिए एक बहुत चैलेंजिंग एक टॉपिक है, क्योंकि जो लोग इस चीज़ को हम लोग अगर सपोर्ट कर रहे हैं तभी कुछ लोग ऐसे हैं जो हमें देखकर अपने घर से बाहर निकल पाएंगे, अपने शेल से बाहर निकल पाएंगे। उन लोगों को ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ के बारे में जानने की, स्पेशली सोसाइटी को ज़रूरत है। ये कोई बीमारी नहीं है, मेंटल इलनेस जो है वो कोई बीमारी नहीं है, वो हर किसी की लाइफ के अंदर एक फेज़ होता है जो टेम्पररी होता है, जिसको हीलिंग की ज़रूरत होती है, जिसको प्यार की ज़रूरत होती है, और वो प्यार सिर्फ फैमिली दे सकती है। अगर फैमिली उस टाइम पे उन लोगों को निग्लेक्ट कर देगी कि आप बीमार हो, तो वो ऐसी चीज़ है वो बढ़ती जाएगी। तो हम लोग सिर्फ एक अवेयरनेस कर रहे हैं, उसकी शुरुआत कर रहे हैं। यूके का प्रोजेक्ट है कॉल्ड आई एम वॉरियर। हर औरत हर आदमी लाइफ के अंदर बहुत सारी चीज़ों से जूझता है, बट उससे निकल के बाहर कैसे आता है, उसके अंदर का जो एक वॉरियर है वो कैसे बाहर आता है। तो ये कैंपेन है यूके की कॉल्ड आई एम वॉरियर, उसका लॉन्च हम लोग फर्स्ट टाइम कर रहे हैं माटू मॉम के साथ इन एसोसिएशन। एंड ऑफ कोर्स मैं एक एडमिन मेंबर भी हूँ, इसलिए हम लोग इसको और एक अगले स्टेप पर लेके जाना चाहते थे। उसका लॉन्च अभी नीचे होगा, आप वो एक्टिविटी देखेंगे कि कैसे एक इंसान कितने सारे थॉट प्रोसेस के साथ जूझता है, बट उस चीज़ से बाहर कैसे निकलता है, और अगर हम लोग बाहर निकल आए हैं उस चीज़ से, तो हम लोग बाकी लोगों को कैसे एम्पावर कर सकते हैं। ये एक ऐसा जरिया है कि हाथ पकड़ते जाओ और चलते जाओ, राधा दिन एक दूसरे को पीछे छोड़ते जाओ तो कहीं भी नहीं पहुंच पाएंगे हम लोग। तो ये वही हमारा एक मुहिम है जिसको हम इंडिया के अंदर फर्स्ट टाइम लॉन्च कर रहे हैं मुंबई में, दैट टू बी विद माटू मॉम। एंड वी वुड लाइक टू थैंक शेफ हरपाल, मैंने एक फ़ोन किया एंड ही वॉज सो वेरी हैप्पी कि ऐसा कुछ मुंबई के अंदर होने जा रहा है, एंड वो अवेलेबल थे अपना इतना बिजी शेड्यूल निकाल कर अगर वो हमारे लिए आए हैं। तो आई एम रियली रियली थैंकफुल टू यू शेफ। एंड जी एक खाली आखिरी सवाल, आपको बड़ा फेमस डायलॉग है जी, नमक शमक डाल जी, तो जरा उसको कुछ इस चीज से जरा मिला के कुछ। एक्चुअली ऑनेस्टली मैं बताऊं, ये जो नमक शमक मैं करता हूं, मैं ये डायलॉग एक्चुअली डेडिकेट करता हूं अपनी मॉम को, क्योंकि मैं अक्सर उनके बारे में सोचता था कि वो कैसे 365 दिन इतने रिलीजियसली खाना बनाती हैं, उनके चेहरे पे हंसी, और वो भी खाना हर बार अच्छा बनना चाहिए, ब्रेकफास्ट लंच डिनर टाइम पर बनना चाहिए। तो जब मैंने टेलीविज़न की शुरुआत की तो हमेशा से माँ का चेहरा जो है मेरे सामने होता था, और जैसे गुरविंदर जी ने बताया कि एक गृहिणी कैसे कुछ करती है, और एज मतलब होने के बाद वो जब ये काम से हटती हैं तो फिर कैसा उनके ऊपर परिवार कैसा बर्ताव करता है। तो एक्चुअली ये डेडिकेट मैं अपने मॉम को किया था मैंने, कि और सभी मॉम्स के लिए, क्योंकि घर पे जब आप अकेले खाना बनाते हैं तो बड़ा बोरियत सा काम होता है ऑनेस्टली, और तब आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होती है, एक एंटरटेनमेंट की ज़रूरत होती है। और मैं समझता हूँ हर खाने में नमक तो थोड़ा सा डलता ही है, इसलिए मैंने अपने एंगल से वो किया है कि थोड़ा सा एक जुमला बन जाए, तो आप वो गाते हुए आप घर पे खाना बनाएं और कहें नमक चमक डाल देते हैं, तो एक चेहरे पे हंसी आ जाती है, वो पल भर में वो जो थकान होती है वो भाग जाती है।
और ये एक्चुअली सैल्यूट टू ऑल मॉम्स जो इतना डेडिकेटेडली काम करती हैं 365 दिन. शायद ही कोई इंसान, मैं तो नहीं समझ पाता हूँ कि कोई भी मेल मेंबर कर पाएगा, आई डाउट अबाउट इट, बिकॉज दोनों ही काम करते हैं. लेकिन सातवें दिन मेल मेंबर को हॉलीडे चाहिए होता है, क्योंकि ही थिंक्स दैट आई थिंक ऑल्सो बिकॉज कि हम छः दिन काम करते हैं, बट वी फॉरगेट दैट कोई छः दिन और भी घर पे काम करता है तो उन्हें भी रेस्ट चाहिए होता है. तो सातवें दिन वी स्टिल मेक देम वर्क. मैं इसमें ऐड करना चाहूँगी शेफ के, बहुत ही बढ़िया बोला आप. एक सिंपल सी चीज़ जानिए, हम शेफ हैं, हम जानते हैं किसी भी खाने के अंदर अगर नमक प्रॉपर ना हो तो उसका स्वाद बिल्कुल भी स्वाद नहीं आएगा. अगर ज़्यादा हो जाएगा तो भी गड़बड़ है, अगर कम हो जाएगा तो भी गड़बड़ है. तो एक जो लेडी है या कोई भी इंसान है वो कितना एफर्ट डालता है हर चीज़ में, हर रिलेशन में, हर काम में, कि एक छोटी सी एक वो चुटकी नमक की भी अगर कम होगी तो वो उतना टेस्ट नहीं, उतना एफर्ट नहीं आ पाएगा. माटू मॉम का जो प्लेटफॉर्म है उसके अंदर हम यही कोशिश करते हैं कि जितनी भी मॉम्स हैं वर्ल्ड वाइड उनको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा इनकरेज करें, सपोर्ट करें एंड एम्पावर करें. हमारी माटू मॉम की जो फाउंडर है वो यहाँ पर है, ज्योति अग्रवाल. सो आई वुड लाइक टू कॉल ज्योति अग्रवाल. शी विल लेट यू नो लिटिल बिट मोर कि हम लोग किस तरीके से काम करते हैं, क्या कोलैबोरेशन है इनका आई एम वॉरियर के साथ. मेरा पहली चीज़ तो काम तो ऐसा है कि बस हम सपनों पे काम करते हैं. तो मेरा सपना है कि सबका सपना पूरा हो. सो आई वर्क फॉर द ड्रीम ऑफ मदर्स, द ड्रीम ऑफ वुमेन, एंड दैट इज़ व्हाट आई एम डूइंग. सो वो जो एक जो चाह जो छूट जाती है जब आप मदर बन जाते हो, आपको लगता है आपके सारे शौक, आपकी जो सारी हसरतें हैं वो कहीं ख़त्म हो गई हैं, उसको हम थोड़ा कुरेदते हैं एक्चुअली. तो आप अच्छा खाना बनाते हो, या आप अच्छी ड्राॅइंग करते हो, या आप अच्छा काम कर सकते हो, तो हम उसको थोड़ा सा सपोर्ट करते हैं ताकि आप अपने सपने हमारे सपोर्ट के साथ बिना डरे निडर होके पूरे कर सको. और अब ऐसे लोग सपोर्ट करने के लिए पहुंचते हैं तो वो सोने पे सुहागा हो जाता है. इट्स अ चेरी ऑन द केक एंड इट्स रियली रियली वी आर रियली ऑनर्ड टू हैव यू शेफ हरपाल. एंड वी आर पीपल कंप्लेनिंग यस्टरडे नाइट दैट व्हाई द शेफ हरपाल पोस्टर्स कम नाउ, आई डिडंट बुक माय टिकट्स. आई सेड बिकॉज़ ही कंफर्म टुडे एंड दैट्स व्हाई द पोस्टर्स टुडे. सो यू हैव सच अ ह्यूज फैन फॉलोइंग अमंग द मदर्स. इट्स अ मदर ओनली ग्रुप. सो सारी मॉम, सारी मॉम शेफ्स इतनी ज्यादा एक्साइटेड है, खुश है, एंड हम लोग और एक्टिविटीज शेफ के साथ जरूर लेकर आएंगे. यस यस यस, डिस्क्लोज द न्यूज वेरी सून, वेरी सून. एंड थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू. थैंक यू एवरीबॉडी. थैंक यू. व्हाट आई हैव वर्क आई विल टेल यू सो पीपल विल नो. या हाय, दिस इज नीलम पंचाल, और मैं काफ़ी सालों से टेलीविजन करते आई हूँ. आई एम एन एक्ट्रेस, थिएटर भी बहुत किया है, और हमारी देवरानी, रुक जाना नहीं, वीरा, और रिसेंटली आई हैव फिनिश्ड माय शो इश्क बस ऑन स्टार प्लस. दो वहाँ पे मैं बहुत ही नेगेटिव कैरेक्टर करती हूँ, लेकिन जो किरदार हम टीवी पे करते, टेलीविज़न पे करते, कैमरा के सामने करते, वो हम रियल लाइफ में होते नहीं है. सो पर्सनली मैं बहुत ही बबली, मस्तीखोर, एंड मतलब जो लोग मुझे जानते हैं वो लोग कह सकते हैं भाई डाउन टू अर्थ पर्सन. टू बी ऑनेस्ट, अगर आप मुझे पीफा 2018 के बारे में कुछ पूछेंगे, पिनाकल फेम अवार्ड्स के बारे में, टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ नहीं पता था. लेकिन द मोमेंट मैंने जब मेरे सोशल मीडिया पे पोस्ट किया और जितना मुझे रिस्पॉन्स मिला, आई वॉज ओवरवेल्म. एंड देन आई गॉट टू नो कि ओके, दिस इज़ पीफा 2018, दिस अवार्ड फंक्शन, एंड ये ज्योति ऑर्गेनाइज करती है, ज्योति अग्रवाल जो जिनके फाउंडर है माटू मॉम के. एंड इतने कमेंट्स मेरे सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, सब जगह पे, ट्विटर पे मैंने देखे हैं. एंड देन आई गॉट टू नो, तो मैंने खुद से बहुत रिसर्च किया, उनसे बात की. सो आई एम सो ओवरवेल्म्ड कि उन्होंने इतनी सारी मदर्स को एक ही प्लेटफॉर्म पे लाया है. छोटे से छोटा एक जो टैलेंट होता है, उन्होंने, ज्योति ने, माटू मॉम ने, दिस प्लेटफॉर्म ने उसको उभारा है. एंड आई एम ग्लैड दैट आई एम अ पार्ट ऑफ दिस शो टुडे. आई एम ग्लैड. महक मिर्ज़ा प्रभु हूँ. मैं एक कहानीकार हूँ, स्टोरी टेलर एंड अ राइटर. और मैंने अपना ये सफ़र शुरू किया है अबाउट 2 साल से. और मेरा जो पहला परफॉर्मेंस था जो मैंने एक बड़े स्टेज पे किया था, वो मैंने माटू मॉम के लिए किया था. सो माटू मॉम की खासियत ये है कि दे गिव चांस एंड अपॉर्चुनिटी, दे गिव अ बिग स्टेज फॉर पीपल हु आर न्यू. वो लोग ये नहीं देखते हैं कि किसका नाम ज़्यादा है या फॉलोइंग किसकी ज़्यादा है, बिल्कुल भी नहीं. वो प्लेटफॉर्म देते हर एक उस इंसान को जो हार्डवर्किंग है, जो टैलेंटेड है. एंड दैट्स वाई आई थिंक दे आर ऑल्सो ग्रोइंग.
So from the last award that I was there for Matu Mom Awards to PIFA Awards, I think it's a huge jump, and I wish Jyoti Agarwal and PIFA Awards all the best. बहुत बहुत तरक्की करें. That's it. Thank you. या और मैं एक कवि और शायर हूँ, या फिर कह सकते हैं मैं सिर्फ लिखता हूँ. मेरा तखल्लुस है चांद, और मैं करीब 15 सालों से लिख रहा हूँ, और साथ के साथ प्रोफेशनल लाइफ में मैं एक वाइन सोमेलियर हूँ. तो मैं दोनों में तालमेल बिठा के अपना अपना शौक और अपना काम देख रहा हूँ. और बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ मैं ज्योति और माटू मॉम का जिन्होंने मुझे यहाँ बुलाया. इट्स अ वंडरफुल वंडरफुल स्पेस एंड प्लेस टू बी अराउंड. बहुत सारे कलाकार हैं और नामी गिरामी लोग हैं यहाँ पर जिनके साथ स्टेज शेयर करने का मौका मिल रहा है. एंड इट्स अ वंडरफुल प्लेस एंड इवनिंग, सो मैनी टैलेंटेड पीपल अराउंड. एंड आई होप एंड विश ऑल द बेस्ट टू ज्योति, माटू मॉम, PIFA for the coming years and everyone around. Thank you very much. Hello, hi, this is Amrit Kashyap, and an actor and Zee reality show Expedition runner-up title winner. Well, this is a great initiative actually by Matu Mom and Goregaon Highway Pulse. And when they invited me for the event, I was really excited because pehli baar aisa ho raha hai PIFA 2018 mein where they are honoring people who are actually, you know, doing something on their own, जो कि अपने पैशन फॉलो कर रहे हैं. एंड काफ़ी अच्छा है बिकॉज व्हेन यू आर कमिंग टू मुंबई टू फॉलो योर ड्रीम्स, आपको कहीं ना कहीं लगता है कि आपको अपनी ड्रीम्स फॉलो करना है, गिव अप नहीं करना है. एंड दैट्स हाउ दिस इनिशिएटिव कम्स अप, एंड स्पेशली मा टू मॉम, बिकॉज ऑल द मदर्स वर टेकिंग दिस इनिशिएटिव टू स्टे कनेक्टेड सोशली एंड डूइंग समथिंग फॉर सोसाइटी. इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव, स्पेशली गोरेगांव हाईवे पल्स ऑल्सो, बिकॉज इट इज़ अ ग्रेट नेटवर्क फॉर पीपल इन मुंबई एज वेल एज ऑल ओवर इंडिया टू स्टे कनेक्टेड. एंड इवेंट्स लाइक दीज एक्चुअली help and encourage talents who are budding in the industry to follow their passion, especially in the field of entertainment and arts and culture, performing arts. Kafi acha initiative, right? Thanks.